हेलो गाइस, माय नेम इज ऋषभ गोयल एंड यू वर वाचिंग माय चैनल द अनफोकस्ड। सो आज मैं एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ आपके लिए और ये वीडियो भी होने वाली है अनबॉक्सिंग की। वेंथ मैकेनिकल कीबोर्ड हमारे पास आया है जो कि अभी न्यूली लॉन्च्ड हुआ है कॉस्मिक वाइट की तरफ से। कॉस्मिक वाइट ने न्यूली लॉन्च किया है ये कीबोर्ड एंड अभी लाइक किसी का भी रिव्यू नहीं आया है यूट्यूब पे। आई थिंक सो मैंने भाई डालने वाले हैं इसका रिव्यू, बट चलो देख लेते हैं किसका पहले जाता है। ठीक है, सो इसमें देखो ये वेंथ मैकेनिकल कीबोर्ड है एंड इसका प्राइसिंग जो है वो अमेजोन पे तुम्हें 1700 रुपये का मिलेगा, बट कॉस्मिक बाइट पे तुम्हें 1500 रुपये से लेके 1600 रुपये तक का मिल जाएगा। ठीक है, तो इस प्राइस रेंज में मैं पहली कंपेरिजन देता हूँ, इस प्राइस रेंज में ये कीबोर्ड बेस्ट है। ठीक है, सो इसका देखो नाम क्या है, वेंथ मैकेनिकल कीबोर्ड। रेनबो एलईडी के साथ आता है और ऑटोम्यू रेड स्विचेस के साथ आता है। इसका मॉडल नंबर है CBGK28। ओके, एंड इसमें यार इसके फीचर्स में पढ़ लेता हूँ यहाँ पे। देखो पहले तो ये है कि इसका जो ऊपर मेटल है ना, मतलब ऊपर का जो चीज़ है वो मेटल का है, मेटल शीट है। ठीक है, एंड सारी चीज़ वो है कहते हैं एंटी गोस्टिंग। ठीक है, एंड खोल लेते हैं। ये ग्रे एंड ब्लैक कलर में आता है एंड बहुत सारे फीचर्स मैं बाद में बताता हूँ। इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, यहाँ बहुत सारे। तो पहले खोल लेते जल्दी जल्दी। ये पुस्तक जो काम किया काम ये भी बहुत फीचर है, वो फीचर समझ में आएंगे। एंड यहाँ हमारा कीबोर्ड एंड यहाँ हमारा की कैप है, तो ये भेज दिया जैसा मैं आगे निकाल करूँगा। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं है, तो यहाँ हमारा कीबोर्ड नाइस। कीबोर्ड बहुत सही है यार। तो अब इसकी स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। देखो फुल साइज का कीबोर्ड है। ठीक है, एंड तुम्हें लाइक हाइट रेस करने के लिए ये चीज़ भी मिल जाती है ऊपर बैक पे। ठीक है, एंड पीछे भी नीचे पैडिंग दे रखी है। बहुत सारे कीबोर्ड्स में नीचे पैडिंग नहीं आती है, तो यहाँ पैडिंग दे रखी है। यहाँ हाइट मतलब एडजस्ट कर सकते हो तुम, एक ही हाइट कर सकते हो मतलब। ठीक है, एंड जो इसका केबल है वो है PVC, मतलब PVC है बट बहुत अच्छी PVC है, ऐसे लाइक ख़राब नहीं होने वाली सही। और USB भी अच्छा खासा है, कोई दिक्कत नहीं आएगी केबल में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, सो इसमें जो ऊपर का चीज़ है ये मेटल शीट है। ठीक है, ये भी बढ़िया है। और इसकी जो पुस्तक है ये की कैपुलर है, ये तो तुम जानते हो क्या करना होता है, की निकालने के लिए होता है। ठीक है, ये साइड में रख देते हैं और फिर हम इसे प्लग इन कर लेते हैं। केबल तो बहुत सही है यार, प्लग इन कर लेते हैं इसको। Here we go एंड ये हो गया बूट अप, लाइक स्टार्ट हो चुका है अपना कीबोर्ड। और कीबोर्ड यार बहुत सही है। ठीक है, तो इसके अंदर देखो 20 फंक्शन मिल जाते हैं तुमको एंड लाइक 20 लाइटनिंग मोड्स मिल जाते हैं, 20 लाइटनिंग मोड्स। और वो लाइटनिंग मोड्स तो बहुत खतरनाक है, वो तो मैं आगे दिखाता हूँ आगे सिनेमैटिक्स में, तुम देख लेना इसके। ठीक है, एंड रेड ऑटोम्यू स्विचेस के साथ आता है। तो यार कीज लाइक तुम्हें देखो बहुत सारे आते हैं, ब्राउन आता है, एक रेड आता है, एक ब्लू आता है। ठीक है, सो ब्लू थोड़ा ज़्यादा आवाज़ करता है, ब्राउन का थोड़ा अलग चीज़ है एंड रेड का ये है कि ब्लू से थोड़ा कम आवाज़ करता है और लाइक फीडबैक वैसे ही अच्छा मतलब अच्छा खासा फीडबैक मिलता है रेड स्विचेस में भी। ठीक है, सो ये है एंड अब इसकी साउंड टेस्ट कर लेते हैं। सो अभी हम कर रहे हैं टेस्टिंग इसकी कीज़ की आवाज़ की, लाइक साउंड टेस्टिंग। ठीक है, सो मैं एक की निकाल देता हूँ इसमें से एंड पहले हम से बस बिना की के टेस्ट करते हैं इसकी आवाज़ को। ठीक है, कीज में लाइक जब तुम प्रेस करते हो ना की को, तो जो रजिस्टर का फीड लाइक रजिस्टर होने का फीडबैक मिलता है वो बहुत सही है यार, लाइक बहुत सही है। फंक्शंस हैं वो भी तुम आराम से देखो बैठ के, कितने सारे फंक्शंस हैं और वो कैसे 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 चेंज होते हैं। ठीक है, सो इस कीबोर्ड में तुम्हें 20 लाइटनिंग वाले फंक्शंस लाइक लाइटनिंग मोड्स मिल जाते हैं, 20 समझ लो 20 अलग अलग, वो तुम्हें मैं आगे दिखाऊंगा अभी। एंड इसमें तुम्हें 9 कस्टम लाइटनिंग कर सकते हो, तुम कस्टम लाइटनिंग मोड्स बना सकते हो अपने खुद से। लाइक तुम कोई एपेक्स खेल रहे हो तो एपेक्स पे कौन सी कीज़ इल्यूमिनेट होनी चाहिए और कौन सी कीज़ इम्यूलेट। तो चलो अब इसके मोड समझ लेते हैं। ठीक है, सारे जो लाइटनिंग मोड्स हैं ना वो समझ लेते हैं। सो FN की प्लस ये वाला की, ठीक है, INS होम, पेज अप, डेल, पेज डाउन, इन सब से होता है लाइक 4 हर बटन से 4 तुम्हारे लाइटनिंग मोड्स हैं। ठीक है,
सो पहले हम FN प्लस, देखो एक तो ये स्टडी वाला है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये जो भी हम की दबाएंगे ना उसका कलर गायब हो जाता है, ठीक है। अब दूसरा मोड ये स्टडी वाला है, इसमें तुम्हारा ये गेम मोड खुल चुका है, ठीक है। गेम मोड में तुम कोई सा भी लाइक ये कीज़ जो तुम्हें चाहिए ग्लो करनी है वो तुम कर सकते हो कस्टमाइज़, वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा अभी, ठीक है। एंड वो मोड आ गया, ठीक है। अब चलते हैं फिफ्थ पे, सिक्स्थ, सेवंथ, इसमें और थोड़ी तक वो ग्लो करनी कीज़ एंड 8, 9, इसमें नीचे यहाँ बीच में ना एकदम लास्ट है 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, तो पूरे 20 मोड हैं, बहुत सारे बहुत सही लगे मेरे को यार सब। एंड गेम मोड कैसे चालू करना है, गेम मोड का तुम्हें यार वो मैनुअल पढ़ना पड़ेगा, तो उससे जाकर तुम सीख सकते हो। यहाँ पर बताऊँगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी वो। सो गेम मोड में भी तो लाइक अलग से तुम अपना खुद लाइटनिंग जो है कस्टमाइज़ कर सकते हो, ठीक है। लाइक ये कीबोर्ड का जो वेट है ना, वेट भी ज़्यादा नहीं है, 630 ग्राम ही होगा। बट ये है कि अगर किसी को फेंक के मारोगे ना तो सर तो फट ही जाएगा। लाइक अच्छी खासी क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी खासी है। लाइक आई रियली लाइक इट यार, सही में फुल पैसा वसूल चीज़ है यार, जिसको भी लेना हो ले लो। एंड देखो इसमें ऐसा नहीं है कि लाइक तुम अगर दिन में यूज़ कर रहे हो तो मैं कीज़ बिना लाइटनिंग ऑन करे कीज़ नहीं दिखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। कीज़ आराम से दिखेंगे, लाइक सारे वर्ड्स दिखेंगे कि कौन से की पे कौन सा वर्ड है, सब दिखेंगे लाइट में, लाइक कितनी भी लाइट हो तब भी तुम्हें दिखेंगे। अंधेरे में भी काम करेगा कीबोर्ड ये, और लाइक जब दिन होगा तब भी तुम्हें आराम से कीज़ दिख जाएंगी, कीज़ एंड वर्ड्स सब दिख जाएंगे, ठीक है। एंड ऐसा नहीं है यार कि अगर जो ये लिखा हुआ है कीज़ के ऊपर जो वर्डिंग्स लिखा हुई हैं वो मिट जाएगी, ऐसे नहीं होगा इस कीबोर्ड में, ठीक है। तो कीबोर्ड यार बहुत अच्छी क्वालिटी का है एंड सब कुछ बहुत अच्छी क्वालिटी का है। सो मेरा कंक्लूजन ये है कि यार तुम आराम से ये कीबोर्ड ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है यार। लाइक इतने कम पैसों में तुम्हें 1600 रुपये में या 1500 रुपये में इतने कम पैसों में तुम्हें ये कीबोर्ड मिल रहा है ना, सही में बेस्ट है। अभी मैं लाइक स्टार्टिंग मैकेनिकल कीबोर्ड बेस्ट जो है, स्टार्टिंग में जो आता है वो तो क्वांटम का आता है, बट उससे आगे लेके आ गया 1500-1600 रुपये में, और ये बेस्ट है, ठीक है। सो जिसको भी लेना हो यही लेना, और ज़्यादा पैसे हैं तो और भी इसके अलग अलग वेरिएंट्स आते हैं, कॉस्मिक बैट के, CBG के 18, 16 बहुत सारे आते हैं, तो वो भी तुम ट्राई कर सकते हो। इसमें रेड स्विचेस हैं और सब में ब्लू भी आते हैं, किसी में ब्राउन भी आते हैं, तो चेकआउट कर सकते हो। एंड यार फुली रिकमेंडेड ये कीबोर्ड है, ठीक है। सो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगा और ये कीबोर्ड पसंद आया होगा, और अगर ये कीबोर्ड पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दो, शेयर कर दो वीडियो को, एंड सब्सक्राइब कर लो इस चैनल को, बिकॉज ऐसी वीडियोस आती रहेंगी आगे आपके लिए। एंड कुछ भी रिव्यू करना है ना, बस कमेंट कर दो नीचे, मैं उसका रिव्यू लेके आ जाऊँगा आपके लिए, ठीक है। एंड यार कमेंट करके जाना, क्योंकि कमेंट से रीच पड़ती है वीडियो की, एंड लाइक भी कर देना, ठीक है। तो चलो बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे। हाँ जाओ अब।